राम राम भाइयों, स्वागत है आप लोगों का हमारे एक और न्यू वीडियो में। आज के इस वीडियो में हम इस जॉन डियर का जो है टायर चेंज करके एरोप्लेन वाला टायर लगाएंगे। इसमें बहुत लोग कमेंट कर रहे थे इंस्टाग्राम और यूट्यूब पर कि भाई टायर चेंज कर दो, सही नहीं लग रहा है। तो आज हम लोग इस टायर को चेंज कर देंगे। चलिए टायर का मेकिंग वीडियो स्टार्ट करते हैं। ये है गाइस 1.5 इंच की PVC पाइप। तो चलिए इसे कट कर लेते हैं। यहाँ पर देख सकते हैं कट कर लिए हैं, और इस PVC पाइप को हम लोग बीच में से भी कट करके 1.5 इंच से थोड़ा छोटा कर दिए हैं। यहाँ पर देख सकते हैं आप लोग, कुछ इस टाइप से आप लोग भी कर लीजिएगा। यहाँ पर जो है ऑर्डर किए थे, हमारा आ चुका है रबर सीट। देख सकते हैं अमेजोन फ्लिपकार्ट पर मिल जाएगा 10-20 mm में। आप लोग भी मंगा लीजिएगा, कुछ इस टाइप से रहेगा। तो फाइनली गाइस हमारा दोनों टायर रेडी हो चुका है। यहाँ पर देख सकते हैं बहुत लोग कमेंट कर रहे थे एयरप्लेन टायर बनाने के लिए, तो देख लीजिए बन चुका है। चलिए इसे पेंट करके इसमें लगा देते हैं। तो ये रहा पेंट, चलिए पेंट करके मिलते हैं अब। तो फाइनली गाइस हमारा टायर जो है पेंट हो चुका है। तो चलिए अब इसे अपने जॉन डियर ट्रैक्टर में लगा देते हैं। फाइनली गाइस हमारा दोनों टायर निकल चुका है और न्यू वाला टायर लग चुका है। यहाँ पर देख सकते हैं अब जॉन डियर की लुक बहुत जोरदार लग रहा है जॉन डियर। तो चलिए अब इसे चलाकर देखते हैं कि चलाकर कैसा लुक आता है।
है।